क्या आपने कभी सोचा है कि जब हम गुब्बारे में पिन चुभाते हैं तो पॉप की ध्वनि क्यों पैदा होती है? दोस्तों, इस घटना के पीछे का कारण गुब्बारे की प्रत्यास्थता यानी कि लचीलापन है। गुब्बारे रबड़, लेटेक्स, नायलॉन या पॉलीकार्बोनेट जैसी लचीले तत्वों से बना होता है, जिसके कारण हवा भरने पर यह मूल आकार से बड़ा हो जाता है। इसके साथ ही हवा भरे हुए गुब्बारे का हर एक बिंदु पर समान दबाव होता है, जिसमें अंदर का दबाव बाहर के दबाव से अधिक होता है। दोस्तों, एक बार गुब्बारे की लचीलेपन की सीमा को पार कर जब हम भरे गुब्बारे पर पिन चुभाते हैं तो वह रबड़ की सभी दिशाओं में समान रूप से खिंचा हुआ नहीं रह पाता और गुब्बारे का आंतरिक दबाव बाह्य दबाव में एक साथ रिलीज होता है, जिस वजह से पॉप की ध्वनि के साथ गुब्बारा फट जाता है। तो यह घटना इतनी तेज होती है कि इसे सेकंड के कुछ ही हिस्से लगते हैं।